Subscribe the Technical BELA Brother YouTube channel and press the bell icon to never miss another update. हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल टेक्निकल बेला ब्रदर्स। आज हमारे पास है रेडमी का लो बजट फ़ोन रेडमी गो। सबसे पहले हम फिज़िकल ओवरव्यू की बात करते हैं। यहाँ पर मिल जाता है आपको 8 मेगापिक्सल का रियर कैमरा, 5 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा विथ रियर एलईडी फ्लैश, 3000 mAh की बैटरी और 5 इंच की डिस्प्ले। ब्लू कलर में है, 1 GB रैम और 8 GB रोम। तो चलो अनबॉक्स करते हैं। तो सबसे ऊपर है हमारा ये रेडमी गो फ़ोन। चलो इसको साइड में रखते हैं, देखते हैं। सिम इजेक्टर पिन, कुछ पेपर वर्क्स, एडेप्टर चार्जर और डेटा केबल। बात करें हम फ़ोन की, तो ये है हमारा रेडमी गो। देखने में तो काफ़ी स्टाइलिश दिख रहा है। कवर को हटा देते हैं। ये है हमारा 8 मेगापिक्सल का कैमरा, एलईडी फ्लैश, ऊपर की साइड में ऑडियो जैक, आयर ब्लास्टर, वॉल्यूम अप डाउन बटन, पावर ऑन ऑफ। तो चलो करते हैं इसको बूट। तो हमारा फ़ोन बूट हो रहा है। रेडमी जो गो जिसकी प्राइस है 4,500 रुपये, लो बजट फ़ोन लॉन्च किया है। ये कुछ स्टार्टअप गाइड्स है। चलो इसको सेटअप कर लेते हैं। इसको हम स्किप करेंगे। कंटिन्यू, नेक्स्ट नेक्स्ट। हमारा फ़ोन बूट हो रहा है। कुछ जस्ट सेकंड में हो जाएगा। ये कुछ परमिशन के लिए है, उनको हम अलाउ कर देंगे। तो हमारा फ़ोन बूट हो चुका है। ये कुछ प्री इंस्टॉल ऐप्स है गूगल की ओर से, गूगल गो, यूट्यूब गो, जीमेल, गूगल असिस्टेंट, मैप गो। देखते हैं हम कि इसका स्टोरेज क्या है। थ्री 3.17 GB यूज़ है 8 GB में से। मॉडल है रेडमी गो, जो कि एंड्रॉयड 8.10 पे एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच लेवल 1 जनवरी 2019 का लेटेस्ट है। ओरियो वर्जन है, एंड्रॉयड वर्जन 8।
वैसे बजट फ़ोन में जो होना चाहिए वैसे तो ठीक ही दिया है। मेरे को लगता है थोड़ी सी इसमें रैम कम है। तो हम करते हैं यहाँ पर इसका कैमरा टेस्ट। वैसे तो ठीक ही है, लेकिन ये इंडोर में खींचा हुआ है तो ज़्यादा अच्छा तो नहीं आएगा। इसका आउटडोर फोटोज़ में कुछ लेके आपको स्नैप से ऐड कर दूंगा। देखते हैं इसकी सिम स्लॉट की। यहाँ पर मिल जाता है आपको सिम स्लॉट, इस साइड में है ये। यहाँ पर आप नैनो सिम लगा सकते हैं। और दूसरा स्लॉट है जिसमें एक माइक्रो SD कार्ड और सिम 2 लगा सकते हैं। तो मतलब ये हाइब्रिड सिम स्लॉट नहीं है, डेडिकेटेड सिम स्लॉट है, क्योंकि आप 2 नैनो सिम और एक माइक्रो SD कार्ड लगा सकते हैं।